हेलो गाइस, आज हमारे पास आई है Hyundai की i10। इसमें प्रॉब्लम क्या है, इंजन देखिए कितना ज़्यादा वाइब्रेट कर रहा है, आप देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा वाइब्रेट कर रहा है और डैशबोर्ड पे चेक लाइट ब्लिंक कर रही है। तो अभी हम इसको स्कैन करते हैं और स्कैन करने के बाद चेक करते हैं क्या फ़ॉल्ट कोड आता है। स्कैन करने पे फॉल्ट कोड क्या है, P031 सिलेंडर मिसफायर, मल्टीपल सिलेंडर मिसफायर। तो आइए हम इसके बाद चेक करते हैं कि एक्चुअल प्रॉब्लम